अरे दिक्कत मत लो, मैं तुम्हारा इलाज बढ़िया से बाबा पे करवा के लाऊंगा। अरे वो बाबा, अरे तुम्हें पीछे जाने के लिए किसने कहा? आगे चलो चलो। बेटा ठीक तो कर देगा वो बाबा। अरे बहुत अच्छा बाबा है, कर देगा तुम्हें ठीक। बाबा कहाँ है? अरे यो, अरे बाबा यो दारू पीने का टाइम नहीं है, सही नहीं होना तुम्हें, जल्दी चलो। बेटा एक घूंट और रह रही है, एक अरे घूंट। थोड़े से देखो देखो, उठो। बेटा ठीक तो कर देगा ना बाबा मोर? अरे बाबा तू टेंशन मत ले, तुम्हें बढ़िया तरह करके भेजा को। है ना, कौन सी दिक्कत बन गई? ये रास्ता बस। बेटा कुर्ता फंस गो बेटा मेरा। अरे अरे बाबा, अरे बाबा, अरे बाबा उठ। बेटा मैंने तो मार ही दियो मैं। बाबा उठ। कपड़ा झाड़। अबे यो कहाँ गया बाबा? अरे बाबा क्या कर रहे हो ये? बाबा अरे उठो। अरे ये बेटा मैं कैसे पटक खाते घूम रहे तुम यहाँ? बेटा मुझे नहीं पता मेरा क्या हो गया क्या ना। कहाँ से लगी तुम्हें ये बीमारी? कोई पता ना बेटा मुझे। बैठो चलो। बेटा कितनी दूर है बाबा? बाबा ज्यादा दूर ना है, यहीं पे हो, थोड़ी सी दूर और है। इतना चल ही लियो, थोड़ा सा और चल लो। अरे बाबा क्या करवा का मानना का? अरे बेटा कहाँ बताऊं, ये मेरे संग कैसे आ जाए वो खुद ना पता। देख वो सामने बैठा बाबा, चल बेटा तेरी परेशानी निकलवा दूंगा सबरी। अरे बाबा तो अभी ध्यान में ली ने, क्या करें अब? बेटा थोड़ी देर और रुक, इंतजार करते हैं बाबा का। अरे इतने में तो तुम्हारी वही वाली समस्या आ जाएगी फिर। तो बेटा मैं क्या करूं? अरे बाबा सोचेगा, बाबा सोचेगा। ये हो बाबा की क्या समस्या है बेटा तुम्हें? यहाँ कैसे आए हो? बाबा हमें तो कोई परेशानी ना, मेरे बाबा को परेशानी है, नहीं ठीक करो जल्दी से। चलो नीचे बैठो, मैं तुम्हारी समस्या का हल बताता हूँ। अरे ये कैसी समस्या है? ये तो मेरे ऊपर ही बैठ गया। अरे हटो ऐसे। बाबा यहाँ बैठो, आ जाओ इधर पे आ जाओ। क्या परेशानी है इसे? अरे बाबा भी तुमने देखा नहीं, यही तो परेशानी है। चिंता मत कर बेटा, इस समस्या का भी हल है हमारे पास। बाबा जल्दी इलाज करो, नहीं ये भगते फिरेंगे, कोई नहीं पकड़ पाएगा ना। तो चिंता मत कर, अभी मैं इस समस्या का हल निकालता हूँ। अब बताओ क्या क्या परेशानी है तुम्हें? बाबा मुझे खांसी की बीमारी है। रुको अभी इसको मैं हल निकालता हूँ। चला जाके जड़ी बूटी लेके आओ। वो जी गुरु जी। मैंने भेजा है चेले को जड़ी बूटी लेने, बस अभी आता होगा तब तुम्हारे बाबा ठीक हो जाएंगे। बाबा जी तुमसे हाथ जोड़े की विनती है, जल्दी सही कर दो इन्हें। हाँ ठीक कर देंगे इन्हें। अरे बाबा कोई बात नहीं। बाबा कहाँ गया? कहाँ गए तेरा बाबा? ये कैसी बीमारी है? अभी एक मंत्र में वापस यहीं लेके आता हूँ। तुम्हारा मंत्र मंत्र काम नहीं आने का, उनकी बीमारी ऐसी है, जब वो मन चाहेंगे तब आ जाएंगे। अरे बाबा तो वहां पहुंच गया। अरे बाबा यार तुम कहाँ चढ़ गए, नीचे को आओ यार। बेटा मैं तो आ जाओ ऐसे ही आएगा अपने आप ही। आ जाओ। अरे बाबा कहाँ गया? अरे बाबा तो वो बैठा। अरे बाबा यार तुम यहाँ बैठे हो, मैं वहाँ देख रहा तुम्हें। अबे बेटा मैं क्या करूं, मेरी बीमारी ऐसी है, मुझे कौन सा भूत आएगा ऐसा भैया। बेटा तुम मुझे जल्दी ठीक करा। देखा बेटा मेरे मंत्र की ताकत, एक झटके में आ गए तेरे बाबा। अजी घंटा तो मन मत ही चले, बाबा अपने चेले को जल्दी बुलाओ। कहाँ रह गए मेरे चेले? अब तक तो आ जाना चाहिए था उसे।
अरे ठीक तो है तू। चल चल आइए बाबा जी के पास, आइए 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 बाबा जी के पास। बाबा इसे देखो। देख तो रहा हूँ। बैठो बालक बैठो, क्या समस्या है तुम्हें? अरे बाबा क्या कर रहे हो? नहीं बेटा कुछ नहीं कुछ नहीं। शांति से बैठ जाओ। शांत बैठ जाओ यार, छेड़ाखानी मत करो। बेटा मैं कुछ ना कर रहा। बाबा के आगे बैठे हो। बाबा क्या कर रहे हो? कुछ नहीं बेटा। बाबा जी, अरे ये तो फिर तपस्या में लीन हो गए। बोलो बालक, कैसे हमें जगाया तुमने? बताओ बालक, मैं जरा इसके बारे में भविष्यवाणी कर रहा था। माँ मुझे बताओ ना इसमें क्या परेशानी है। मैंने देखा कि ये यहाँ पर आते कहीं ये छेड़ाखानी कर रही थी खांसी वाले व्यक्ति के साथ। ऐसी औरत को तो यहाँ आना नहीं चाहिए था। इसे कहीं मेंटल हॉस्पिटल में लेके जाओ। मुझे दे दो ना, मुझे दे दो ना, मुझे दे दो ना। यही वाली बीमारी है बाबा जी से, रात दिन यही करती रहती है या। कोई नहीं, मैं झाड़ा लगा देता हूँ। बेटा मैं तो ठीक हो गया। भाव तुम कैसे ठीक हो गए? मैंने ठीक करा है। अजी घंटा इनने ठीक करा मुझे तो इनने ठीक करा है। जब से ये आई है और इनने मुझे ठीक करा, मेरी खांसी एकदम दूर चलेगी। चले बेटा हम तो अपने घर। चलो चलो। हाँ हाँ ठीक। आ जाओ बेटा। बाबा ये मुझे ना परेशानी बहुत दिक्कत करती है, इसका हल बताओ बाबा कुछ। बेटा ठीक तो मैं तुझे भी कर देता, पर मेरा चेला गया जड़ी बूटी लेने, 2 घंटे हो गए अभी तक आया ही नहीं है। तू फिर कभी और आई हो। बाबा हम फिर कभी आएंगे।